Welcome to today's class. Today we will discuss some other features of gravitation. That is, in previous lecture we discussed the variation of G at different points, including the rotation of Earth. Now we will discuss in today's lecture, that is, the significance of the intensity of gravitational field, the gravitational potential energy and gravitational potential. There are three physical quantities are there. Let me start with intensity of gravitational field. Well, when we say that there are two bodies and there is always a force of attraction, that means intensity can give the parameter of that force, that is how strong that force with respect to a given body. That means suppose we are having a body of mass capital M, and in its electric field there is another body of mass small m. Then small m is definitely less than capital M, so that its gravitational effect is not counted with respect to that of capital M. Well, now here we will consider that it is capital M, that the bigger mass is in fact pulling the smaller m towards itself according to Newton's law of gravitation, that is the force of attraction. Okay, no problem. Well, if we consider that as the force of attraction, and then obviously that force of attraction will be directed towards the bigger mass, that is also possible. Okay, now if we consider that we have to find out the intensity term, so intensity kya hoga, intensity of gravitational field at any point in its gravitational field, then what we call it as, it is in fact, it is that amount of force, that amount of gravitational force applied by given bigger mass to unknown mass small m, by which it is being pulled, and the intensity of gravitational field at that point at a distance r is that amount of force which is applied on a unit mass placed at that distance r small from the given mass. I am again repeating, the gravitational field intensity at a distance r from a given mass capital M is that amount of force which is applied on a unit mass placed at a given distance r from the main point mass capital M. Okay, well, here we define it as the gravitational field intensity at any point in the gravitational field due to a given mass is defined as the force experienced by unit mass placed at that point. That means suppose here it is the given mass capital M, and we may consider let there be a test mass, jo ki apne aap se main test mass leta hu, ki hata bhi sakta hu, test mass, and this is not changeable, but this is changeable. We are taking a test mass M placed at any distance P, inke beech ka distance kya hai r. Okay, now the force between m and small m is how much, capital G m m upon r square. इसको अगर वेक्टर वाले देखेंगे तो माइनस पे एंगल लेंगे, वाई वी यूज माइनस एंड, बिकॉज देयर इट इंप्लाइज दैट इट इज इन फैक्ट द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के म्यूचुअल फोर्स है, तो अभी माइनस ना रख के जब इसके लिए अलग से देखेंगे, देन वी कैन पुट माइनस एंड ऑल्सो. द ग्रेविटेशन फील्ड इंटेंसिटी विल बी, दैट इज द फोर्स एक्सप्लेन बाई यूनिट मास, देन वी हैव टू डिवाइड दिस एफ बाई स्मॉल एम, सो दैट वी गेट कैपिटल जी एम अपॉन आर स्क्वायर. It is a vector quantity because it has some direction. Direction is towards the bigger mass, towards the bigger mass or given mass at that point. That means it is always considered to be towards the body from where, for which we are counting the gravitational field. It is directed towards that body only. Okay, I am again repeating, the direction of gravitational field intensity is always directed towards the body for which we are counting the ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी. देखो इसका डायरेक्शन पी से एम की ओर होगा, ई आला होगा. इट इज अ वेक्टर क्वांटिटी एंड डायरेक्टेड टुवर्ड्स द एम, कैपिटल एम. अगर ये आर को इन्फिनिटी कर दे, इफ इट इज इन्फिनिटी, तो बहुत दूर में क्या हो जाएगा, तो ये फोर्स इज ऑलमोस्ट जीरो,
That means electric field intensity, sorry, gravitational field intensity will also be zero. तो intensity उस समय कोई मान ही नहीं रहेगा, नगण्य होगा. कितने सारे इन्फाइनाइट में हमारे स्टार्स बने हुए सब तारों तरफ है, सब हम लोग को खींच नहीं सकते, ठीक है. बट वी आर एक्सपीरियंसिंग ओनली दोज विच आर डिराइव बाई विच आर एक्सपीरियंस बाई द अर्थ और विच आर अप्लाइड बाई द अर्थ. वी आर एक्सपीरियंस ओनली दैट अमाउंट ऑफ फोर्स जो अर्थ हमको पुल कर रहा है. अर्थ के ग्रेविटेशन फील्ड में हम लोग है तो उसी को हम लोग इफेक्ट फील कर सकते हैं. लेकिन अगर अर्थ के ऊपर कोई एक बॉडी रख दे तो उसके सामने का कोई पॉइंट में हम देखेंगे तो उस बॉडी से कुछ डिस्टेंस आर फिर ग्रेविटेशन फील्ड क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा जी एम अपॉन आर स्क्वायर. एम इज नॉट द अर्थ ऑफ मास ऑफ अर्थ बट इट इज मास ऑफ दैट बॉडी, ये आ जाएगा. तो अब यहाँ पर जो हम लोग इसको देखते हैं एज आर इंक्रीजेस जी टी जी डिक्रीज, ये इंटेंसिटी डिक्रीज करता रहता है. ऑन द सर्फेस ऑफ अर्थ ये मास ये एम क्या हो जाएगा अर्थ के लिए, ये हो जाएगा एम ई और ये हो जाएगा आर ई. तो ये हो जाएगा देखिए जी एम ई अपन आर ई स्क्वायर. जबकि फॉर अर्थ यही फॉर्मूला में एम को एम ई से चेंज कर लेंगे लाइक दिस, इट इज कन्वर्टेड इन टू दिस फॉर द अर्थ. ओके ना ऑन द सर्फेस ऑफ अर्थ ये कैपिटल स्मॉल आर बिकम कैपिटल आर ई. तो जी एम ई अपन आर ई स्क्वायर आता है, ये क्या चीज होता है एक्सप्रेशन ड्यू टू ग्रेविटी. तो सौ बात की एक बात तो बिल्कुल क्लियर होगा कि यूनिट ऑफ दिस यूनिट ऑफ ई जी इज ऑलवेज दैट ऑफ एक्सलेशन ड्यू टू ग्रेविटी, यूनिट ऑफ एक्सलेशन दैट मीन्स मीटर सेकेंड माइनस टू, यह इसका यूनिट हो गया. इट इज ए वेक्टर क्वांटिटी और डायमेंशन होगा एल टी माइनस टू. तो ये हो जाएगा इंटेंसिटी ऑफ ग्रेविटेशनल फील्ड. नाउ वी डिस्कस द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी एंड ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ओनली. तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी एंड ग्रेविटेशनल पोटेंशियल दोनों एक जैसी है और दोनों को हम लोग एक्सप्लेन करेंगे तो बारी बारी से करेंगे. फर्स्ट फॉर दैट वी हैव टू रिमूव दिस. नाउ वी विल डिस्कस ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. As the name implies, when we call potential energy term, it directly means that it is energy due to the state or position of a body. Okay. Now suppose a body of mass m, small m, is there in the gravitational field of another body of bigger mass, say capital M. Then obviously it means that smaller mass is in the gravitational field of bigger mass, or vice versa we can say, but the gravitational field of the bigger mass is dominant, therefore we can call that it is the small body which is placed in the gravitational field of bigger body, they say capital M. Okay, then here how we explain this gravitational potential energy. Gravitational potential energy due to given mass is that amount of work which is done in bringing this body mass of mass given mass m small m from infinity to the gravitational field of another body of mass say capital M. I am again repeating. If anybody asks you what do you mean by the term gravitational potential energy, I must say the gravitational potential energy of a body is that amount of work which is done in bringing this body from infinity to a given point in the gravitational field of another body or another mass. Okay, here we just give the definition. Gravitational potential of a body is the energy associated with a body due to its position in the gravitational field of another body. In the gravitational field of another body, point to be noted. Okay, a very important thing. I am talking about the energy associated with a body, that means smaller body, due to its position in the gravitational field of another body is, and it is measured by the amount of work in bringing a body, that is the given body means smaller body, from infinity to a given point in the gravitational field of another body, that means bigger mass. This is a given body, that means smaller body,
which is initially placed at point A. This is a variable point, say point A, and its distance from center to that A, CA, is your x. It is variable distance. Okay. Now the gravitational force between small m and capital M. This is the given body. We are counting the gravitational potential energy of this body only, because only this body has to be taken from infinity to this point, any point. Therefore, we have to count the gravitational potential energy of this system, this body. Okay, in the field of gravitation, gravitational field of this body. So, is pe kitna force lagega? F is equal to capital G m small m upon x square. Ye x hai, yahan se yahan tak ka distance. This is your x distance, AC. तो ये आ जाएगा. तो अब अगर मैं इसको ये थोड़ा नीचे की ओर खिसके, यानी A से B की ओर, बहुत इनफाइनिटेसिमली स्मॉल, बहुत ही छोटा डिस्टेंस अगर वो डिस्प्लेस करे, ए बी डिस्टेंस डी एक्स, तो व्हाट वी से फॉर ए स्मॉल डिस्प्लेसमेंट, डी एक्स दैट वी आर कंसीडरिंग, स्मॉल डिस्प्लेसमेंट डी एक्स, द वर्क डन विल बी क्या हो जाएगा, डी डब्ल्यू इक्वल टू एफ इंटू डी एक्स. F into dx, F is already known to you, that in terms of this, we get this as a work done. But suppose this is not the actual point where we have to find out the electric potential energy, but rather this is the point P where we have to found, we have to determine this electric potential energy due to this mass m. ओके, दैट मीन इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द मास एम हम इसके लिए निकाल रहे. तो अब ये एक वेरिएबल पॉइंट लिया, तो उससे हमने ये वर्क का फॉर्मूला निकाल लिया, लेकिन हमको तो निकालना इस पॉइंट पे, टी पॉइंट पे. तो हमको जब इंटीग्रेट करेंगे तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट को हमको रखना पड़ेगा लिमिट में, इंटीग्रेशन लिमिट में. इफ पी इज द एक्चुअल पॉइंट, वेयर वी हैव टू फाइंड द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, देन CP इक्वल टू R. ये CP जो ये नॉन डिस्टेंस है वो R के बराबर है, ये दिया है, ये आपको नॉन डिस्टेंस है जो कि आपको जिस पर निकालना है एक्चुअली. तो ये है, तो आप इंटीग्रेट करेंगे पूरे वर्क निकालने के लिए. नेट वर्क डन इन ब्रिंगिंग मास m फ्रॉम इंफिनिटी टू पॉइंट P, ध्यान दीजिएगा, नेट वर्क डन यहां बता रहे, टोटल वर्क डन जो आपको इंफिनिटी से P तक लाने में खर्च करना होता है. The net work done in bringing the body of mass m from infinity to the point P will be equal to W equal to G m m upon x square dx. Lower limit infinity, higher limit R. क्योंकि यहाँ से infinity चल के यहाँ तक लाना है, ये point तक रुकना है, यहाँ पर energy निकालना है, तो ये कर दिया. तो ये G m m बाहर निकल गया, 1 upon x square dx और this, तो इसका integration से minus 1 by x. After putting the limit, what we get? We get this as capital G m m upon R with minus sign. So this is the expression for gravitational field in gravitational potential energy of a given body m, which is in the gravitational field of another body of mass capital M. So what will happen if we consider that gravitational potential energy of Earth, that gravitational potential energy of the body in the gravitational field of Earth, अगर निकालना होता तो यही फॉर्मूला हम लोग ज्यादा कुछ नहीं मिटाते, यही फॉर्मूला में क्या चेंजेस आते हैं, देर मस्ट बी सम चेंजेस, दैट चेंजेस विल बी U इक्वल टू कैपिटल जी एम एम अपॉन आर. यहाँ पर अर्थ के फील्ड में अगर कोई बॉडी ऑफ मास m को लाने, इंफिनिटी से लाने में जो वर्क करना होता है वो ये वर्क होता है, दिस इज द नेट वर्क एंड दिस इज योर पोटेंशियल एनर्जी, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी इन द ग्रेविटेशनल फील्ड ऑफ अर्थ. एनर्जी इसका यूनिट जूल ही होगा और कुछ नहीं होगा. बट माइनस साइन क्या इंडिकेट कर रहा है, व्हाट इज द इंडिकेशन ऑफ माइनस साइन, नेगेटिव साइन इंडिकेट्स दैट एट इंफिनिटी टोटल एनर्जी
is zero. टोटल एनर्जी इंफिनिटी जीरो है तभी जो है यहाँ पर माइनस साइन दिखा रहा है कि जैसे जैसे आप वहां से इसको यहाँ तक लाएंगे तो यू हैव टू डू सम वर्क टू ब्रिंग इट फ्रॉम इंफिनिटी टू दिस पॉइंट. ओके, तो ये था ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. अब अगर इसी में ये मास एम ना होके अगर खाली मैं यूनिट मास को वहां से वहां तक यहाँ तक ले आए तो व्हाट विल बी द इफेक्ट. अगर आपसे कोई पूछे व्हाट टू डिफाइन ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, रिमेम्बर आई एम नॉट कॉलिंग पोटेंशियल एनर्जी. इफ एनीबॉडी आस्क्स यू जस्ट फाइंड आउट द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ऑफ अ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ऑफ अ बॉडी देन हाउ विल यू डिफाइन दिस. देन इट इज वेरी सिंपल दैट ग्रेविटेशन पोटेंशियल लाइक ग्रेविटेशन पोटेंशियल लाइक ग्रेविटेशन फील्ड. जैसे हमने ग्रेविटेशन फील्ड में कहा था वो एक बॉडी के एक मास के अराउंड ही उसके इलेक्ट्रिक फील्ड ग्रेविटेशन फील्ड होता है. तो इसी तरह से उसी भी ग्रेविटेशनल फील्ड में ही अगर कोई एक पॉइंट है उस पॉइंट पे कोई मैं इन्फिनिटी से कोई अगर ऑब्जेक्ट को लेके आऊं यूनिट मास के ऑब्जेक्ट को लेके आऊं तो देयर मस्ट बी सम वर्क देन दैट दैट अमाउंट ऑफ वर्क इज कॉल्ड ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी ऑफ अ गिवन बॉडी. रिमेम्बर यहाँ पर ग्रेविटेशन एनर्जी ऑफ गिवन बॉडी जब बताएंगे तो बिगर बॉडी बता रहे हो, यूनिट मास को नहीं काउंट कर रहे हैं यहाँ पर हम लोग. इसलिए हम लोग क्या कहते हैं ग्रेविटेशन पोटेंशियल ड्यू टू अ गिवन मास. तो यहाँ पर ये जरा चेंजेस आए, मैं पूरा नहीं मिटा रहा हूँ, आई एम जस्ट ओनली चेंजिंग द हेडिंग ऑन चेंजिंग द हेडिंग से ग्रेविटेशनल पोटेंशियल आई एम टॉकिंग अबाउट. यस इट इज ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी बट आई एम टॉकिंग अबाउट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल. It is due to gravitational potential due to a given mass. Gravitational potential due to a given mass is that amount of work which is done in bringing a unit mass from infinity to any point in its gravitational field. Okay, gravitational potential energy में क्या था, वहां दो body system था, यहाँ पर दो body है लेकिन एक unit mass एक given mass. वहां पर क्या था दो दो गिवन मास था उसको इन्फिनिटी से ला रहे और उसी का ही एनर्जी हम लोग निकालते हैं तो उसी को दूसरे के फील्ड में लाना. ध्यान दीजिएगा इन द ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी व्हाट वी हैव टू ब्रिंग अ स्मॉलर ऑब्जेक्ट फ्रॉम इन्फिनिटी टू द ग्रेविटेशन फील्ड ऑफ अदर एंड दैट वन इज द डोमिनेंट मास एंड देयरफॉर वी हैव टू फाइंड आउट द ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी ऑफ दैट मास विच इज बींग ब्रॉट फ्रॉम इन्फिनिटी. लेकिन यहाँ पर वो नहीं है, यहाँ पर ग्रेविटेशन पोटेंशियल ड्यू टू अ गिवन मास. तो ड्यू टू अ गिवन मास है जैसे ग्रेविटेशन पोटेंशियल ग्रेविटेशन फील्ड ड्यू टू अ गिवन मास था या इंटेंसिटी ऑफ ग्रेविटेशन फील्ड ड्यू टू गिवन मास जिस टाइप का था इसी तरह ग्रेविटेशन पोटेंशियल ड्यू टू अ गिवन मास. तो गिवन मास जो यहाँ पर पेरेंट मास है मेन मास है इसके फील्ड में इसके ग्रेविटेशन फील्ड में इन्फिनिटी से अगर यूनिट मास को एक ग्राम को एक केजी को मैं इन्फिनिटी से किसी भी पॉइंट पर ले आऊं तो कुछ न कुछ वर्क करना पड़ेगा एंड दैट अमाउंट ऑफ वर्क इज कॉल्ड एज ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ऑफ और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ड्यू टू अ गिवन मास. ओके नाउ इट्स डेफिनेशन इज द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ड्यू टू अ गिवन बॉडी एट एनी पॉइंट इन इट्स gravitational field is that amount of work which is done in bringing unit mass from infinity to the given point. ये given body लिखा हुआ है जिसका mass m दिख रहा है और यहाँ पर कोई test mass small m दिया हुआ है और infinity से यहाँ तक लाते जा रहे हैं, यहाँ पर ला रहे हैं, यहाँ तक लाएंगे आप यहाँ पर. तो यहाँ पर जो work करना पड़ेगा अगर ये mass कितना हो जाएगा 1 kg यूनिट मास हो जाए तो उस अमाउंट ऑफ वर्क को हम लोग कहेंगे ग्रेविटेशन पोटेंशियल ड्यू टू दिस बॉडी. तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, पहले इन दोनों बॉडी के बीच में इसको मास वन ना मान के एम मानेंगे एंड इन दोनों के बीच में जो पोटेंशियल एनर्जी होगा पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द सिस्टम ऑफ टू मासेस और पोटेंशियल एनर्जी ड्यू टू पोटेंशियल एनर्जी ऑफ दिस मास कहते हैं या सिस्टम ऑफ दिस मासेस बिकॉज ये दोनों मिलकर एक सिस्टम बनता है तो वो कितना हो जाएगा माइनस जी एम एम अपॉन आर. ओके
the work done in bringing unit mass from infinity to the given point means ये small m को हमको हटाना पड़ेगा then capital U upon small m कर देंगे that will be equal to capital G m upon r and this is what we have the gravitational field gravitational potential due to a given mass okay तो इसका unit क्या हो गया देखिए joule per kg तो unit क्या हो जाएगा जूल पर केजी डायमेंशन जूल होता है एन एल स्क्वायर टी माइनस टू अपॉन एन तो ये हो जाएगा एल स्क्वायर टी माइनस टू दिस इज द डायमेंशन ऑफ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल रिमेंबर दिस इज द यूनिट ऑफ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल इज जूल पर केजी बिकॉज वी हैव टू डिवाइड बाय एन देन ये जी एम अपॉन एम आर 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 है जूल पर के जी एंड इसका यूनिट क्या हो जाएगा इसका डायमेंशन हो जाएगा एल पी माइनस टू ओके तो इन दैट वे वी हैव डिटरमाइंड ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एंड ऑल्सो वी फाउंड हाउ वी फाइंड द ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी एंड ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी विद दैट सम पार्ट ऑफ द ग्रेविटेशन हैज ऑलरेडी बीन कंप्लीटेड इन माई नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस द In fact, the motion of satellites. Okay, motion of satellites. There we discuss a different thing like planetary motion or satellite motion. Planetary motion we have not to discuss because Kepler's law is out of course. We have to discuss only satellite motions, artificial satellite, and also we see that escape velocity, orbital velocity, etc. With that, it's thank you.